कंची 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 की तुमच्या तो हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे आज के एक और नए व्लॉग में। तो आप लोग कैसे हैं? आप सभी अच्छे होंगे फिलहाल। तो गाइस आज का व्लॉग सबसे अलग होने वाला है क्योंकि आज मैं करने वाला मुंह बंद चैलेंज। ये क्या सुन रहा हूँ मैं? गाइस ऐसे ही होता है गाइस, मुंह बंद चैलेंज। जैसे कि गाइस मेरे भाई या मेरी मम्मी या मेरी बहन या फिर मेरे से कोई भी बोलेगा या कुछ काम कराएगा ना, तो मैं बोलूँगा नहीं, इशारों में बात करूँगा और इशारे में ही काम करूँगा और इशारों में ही करवाऊँगा काम। यानी कि कुछ भी चाहिएगा तो देखते हैं गाइस, डांट भी पड़ सकती है। ये देखो गाइस, यहाँ पर कोई नहीं है, ये देखो, ये पूरे में मैं कर रहा हूँ, मैं कर रहा हूँ गाइस अभी, इसलिए व्लॉग स्टार्ट करा है गाइस। तो गाइस आज का व्लॉग बिना बोलने होने वाला है। वो भी मुझसे पूछेगा ना, या फ़ोन दे दे या कुछ भी कर दे, तो मैं बोलूँगा नहीं, मैं ऐसे ऐसे करूँगा। गाइस ऐसा नहीं है, मैं बोलूँगा नहीं पूरा व्लॉग में, मैं बोलो तो आपसे बोलूँगा सिर्फ, तो आपसे बोलूँगा, उनको इशारों में ही बोलूँगा ही नहीं गाइस। कंची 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 10 मुंह से सुपारी निकाल के बात कर रहे बाबा। 29 अब 29 गोली है। 29 इसकी है, ये मेरी साइकिल। सुनेगा किलिस का गाना।